The ice cream man. No, the wonderful waste. No, ma'am. Have you read it at home? No, ma'am. No. Sorry. Okay, fine. No, ma'am. Fine, fine. We'll be studying today. मम्मा पास अबे यार ट्वेल्थ पार्टिसिपेंट्स बंद कर दो पापा पता नहीं Raise hand. Yes. No. Go slower. Go faster. More. ये सब है क्या? ये है क्या सब? है क्या? Bye. Hello. Hello. बस हो गया भाई. ये सब है क्या? अरे जैसे वो thumbs up. Okay. Yes. No. वो. वो go fast. Go slower. पता नहीं क्या. वो मुझे भी समझ नहीं आ रहा. मामा hospital जा रहे. मीटिंग करेंगे उसमें कर लेंगे अभी रहने दें क्लास लगाओ ठीक है ध्रुव आउजा वो चाय पीने वाला भी है हरजान आवाज आ रही है मेरी देख लो आ रही है आ रही है बस वही था थोड़ा गंदो आ रही आवाज कौन सी यार ब्रीथ इंग्लिश कौन सी ब्रीथ इंग्लिश में तो भूल ही गया ब्रिटिश इंग्लिश अरे ब्रिटिश मैंने तू एक बार मैक्रोनी बना रहा था ना वो कुकिंग के लिए हाँ जो वीडियो आई थी हाँ उसमें जो तूने इंग्लिश बोली थी पूरी ब्रिटिश थी वो कह रहा हूँ ब्रिटिश ध्रुव ने तो अटक अटक के बनाई अपनी वीडियो हाँ अटक बेटा पाँच दस पांच मिनट का दो मिनट में निकाल दिया रियाज केक बनाने के लिए हाँ बोला दो मिनट में निकाल दिया वैसे मुझे मुझे तविश का समझ में नहीं आया उसने बनाया कैसे ये क्या बनाया पकौड़े बनाए थे पर उसने रेसिपी नहीं दिखाई अपनी पूरी ध्रुव ने बस ध्रुव ने तो बस मिल्क शेक बना लिया हो मेरा देखा था मिलन ने क्या बनाया था वसल हेलो हां ओए मैं बोल रहा हूं वसल अब पीने की बातें जो भी क्या बात कर रहे हो हरदियांच हम कर रहे हरदियांच कर रहे की बात हरदियांच बड़ा खाना बनाना आता है मैंने हलवा बनाया अमित अमित कौन बोला कोई नहीं बोला मैं बोला कौन है आइंदा हिंदा जी पांच छह सात कितने बंदे हैं कितने जने 25 सबसे पहला मैं था
अरे वैभव सबसे पहले जब तू स्कूल जाएगा क्या करेगा? मैं क्या करूँगा? अरे पहले सीढ़ी में कदम नहीं रखेगा? बात कर रही है यार, बातों में म्यूट कर रहा हूँ ना। आए बाल है अप्पू, मुझे मैं देख सकता हूँ। अरे अप्पू की शक्ल दिखाना मुझे भी। आवाज मैं लीव करूँगा बात। Can you see my screen? Now we study the story of the wonderful ways. Once upon a time, there was a king of Kanpur. He or a feast, a traditional feast which is given occasions, and he wanted his cook prepare some meal for the villager, and he went to the kitchen afternoon to start preparing for the feast, and he saw there some waste and that what will you do with waste, and he was confused. The king ordered the to use waste vegetable scrap. The cook was confused and somehow he made a dish out of the. It was later on, it was very famous in Kerala traditional dish. So this is the theme of the story, like how the cook turned vegetable scraps into a delicious dish. And it is the main theme of the story. Now, just look at the summary. Once the Maharaja of Kanpur arranged a feast in his palace. Palace means his. Palace what? Building where the king stays. Papa ji. Yes. Now just look at the summary. Once the Maharaja of Kanpur arranged a feast in his palace. He arranged a feast, traditional feast in his palace. And in the afternoon, he went into the kitchen. The Maharaja went in to make a survey of the preparation for the feast. He went into the kitchen and looked here and there what the cook is preparing for the feast. There he found for the king. There he found a lot of vegetable scraps in the basket. He found some vegetable scraps in the basket. Told the cook not to throw them. The king ordered the cook that you should not throw these vegetable scraps, but use them wisely to create something good and tasty out of the waste. The cook was puzzled. Puzzled means confused. The cook was confused. Voice is not clear. Riddhansh, is my voice not clear? Is it clear? Clear?
नॉट क्लियर? Still my voice is not coming. Coming? Not coming? Why? I have shared computer sound. Everything is fine. Not coming? मैं वॉइस आ रही है बस मैम आ रही है मैं आ रही है मैं वॉइस शुरू हुई है मैम पर कंप्यूटर मैं वॉइस इज नॉट कमिंग वॉइस इज कमिंग मैम कमिंग मैं वॉइस इज कमिंग फाइन Can you see my screen? Is my voice audible? Show me a thumb. Fine. Once the Maharaja of Tor feast in his palace, I have explained that Maharaja feast in his and in afternoon. Before the feast, he went to the kitchen just to check what the preparations are done for the feast. And there he found lot of vegetable scraps, and he ordered the cook to use the scraps to make something delicious out of it. And when the cook heard order of the king is very that how he waste of vegetable scraps and turn them into a delicious dish. Am I audible? No? Riddhyansh, am I audible? You might be having network problem.
Ridhyansh can hear my voice. Dhruv? Dhruv? Dhruv, am I audible? Fine. Prabhnoor, you might be having network issues. Those who cannot hear my voice, they can read the summary. There he found. Fine. The cook was puzzled. The cook was puzzled. He thought again and again. He thought he can create new out of the waste, but couldn't do any con. But he not able to decide. He how can he make these vegetable scraps useful? Suddenly, a beautiful idea flashed across his mind. Suddenly, what a beautiful idea to use. These grand hit all vegetable scraps. He washed, cleaned them, and cut them long strips. Then he put them in a pot and placed it on the fire to. Then after that, he added a paste of grounded coconut, green chilies, garlic, and some salt. And instructed to whip like we lassi by whipping. He whipped some curd and added it to the curry. He also poured a few spoons of coconut oil. And when he saw the curry started to boil, he poured some coconut oil and decorated it with Akansha ma'am,
हेलो एवरीवन, मैम की कनेक्टिविटी आज गई है, इससे कनेक्ट हो रही है दोबारा। उससे पहले बच्चों मैं आपसे बात करूंगी, उसके लिए मैं राजीव सर अगर मुझे सुन रहे हो तो एक मिनट के लिए आपको अनम्यूट कर दीजिए प्लीज। हमें हर इंतजार रहता है कि हम आपकी क्लास को ज्वाइन करें, लेकिन जब हम देखें कि कई बच्चे क्लास का 70 बच्चों को वर्क आया है, सिर्फ 17 में होमवर्क आया है। अब आप बताइए आपकी जो संख्या है 47 to 50 है और आपका मिला है मुझे 17 बच्चों का, तो मैं कैसे विश्वास करूं कि आपने लिखा भी है या नहीं? आपको मुझे है ना, मैंने आपको सर भेजना भी है। यस आई नो दैट हृदयांश, डोंट राइट एनीथिंग, मुझे मालूम है कितने बच्चों ने कितनों ने भेजा है। तो मेरा आप सब है कल शाम 5 बजे पहले पहले अपना होमवर्क सेंड कर दीजिए, जिससे मुझे विश्वास हो जाए कि मेरे बच्चों ने अपना काम कर लिया है। और आपका काम के पीछे जब से स्कूल में तो आपकी नोटबुक बनी हो, सुंदर तरीके से नोटबुक बनाना और उस अच्छी तरह से डेकोरेट करके लिखना, सुंदर सुंदर लिखना, मात्राओं की अशुद्धियां ना हो, ये रखिएगा। तो सर आप ही अगर जिसने लिखा है वो लिखना शुरू करोगे और मुझे भेजे। दूसरी बात बच्चों, हम आपसे आते हैं तो आपसे पूछ, व्याकरण में हमने 3 चीजें लिखी, मैं आपको बताती हूँ। पहला चैप्टर हमने लिया था आपका वर्ण का, आप मुझे थम्स करके बताएंगे कि आप वर्ण वाला चैप्टर सच में है या नहीं आया। के अभियान वेरी गुड, अथर ओके, प्रवरीत वर्ण वाला चैप्टर समझ में आया कि थम्स अप जरूर करिए। ओके फाइन वेरी गुड, का चैप्टर सबको समझ में है, वेरी गुड फाइन।
दूसरा चैप था हमारा शब्द रूप। बच्चों शब्द रूप में हमने आया था कि शब्द क्या, पहला तो हमने था जिसमें हमने भाषा और विषय में बात की थी, दूसरा हमने शब्द के विषय में बात की थी कि शब्द किसे कहते हैं, शब्द कितने प्रकार के होते हैं, उत्पत्ति के आधार पर तत्सम और तद्भव हमने आपको बताए थे। सिद्धि समझ में आए थे शब्द तत्सम और तद्भव, है ना, तो ये हमने बात की थी। अब आज मैं इसके क्वेश्चन आंसर्स और इसके एक्सरसाइज आपको भेज दूंगी। आप अपनी व्याकरण की नोटबुक में तीनों टॉपिक डालकर वो लिखिएगा। उसके बाद बच्चों मैं आपसे पत्रों के विषय में बात की थी। पत्र में हमने अनौपचारिक पत्रों की बात की थी। अनौपचारिक पत्र सबको समझ में आ गए थे? ओके, औपचारिक पत्र हम अभी आएंगे। औपचारिक पत्र आप नेक्स्ट सेशन में आएंगे जो हमारा दूसरा सेशन होगा। लेकिन आज हम व्याकरण का ही एक टॉपिक है तो संज्ञा के विषय में बात करते हैं, ठीक है। तो आज आपको संज्ञा समझाएंगे। बच्चों किसी व्यक्ति वस्तु स्थान या प्राणी के नाम को संज्ञा कहते हैं। किसी व्यक्ति वस्तु स्थान गांव नगर ये सारे स्थानों के नाम है तो ये भी संज्ञा है। बच्चों वस्तु है जैसे पहाड़ पेन कलम ये सारे वस्तुओं के नाम हैं। और भाव है लंबाई छोटाई सुंदरता मिठास सर्दी गर्मी ये सब भाव के नाम हैं। तो ये चार चीजें आपको क्लियर हुई? किसी व्यक्ति कोई नहीं वस्तु स्थान प्राणी या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। ओके, किसने कहा है दोबारा बताओ क्या कौन सा रहा? किसको क्या चीज समझ में नहीं आई? आपको बताना पड़ेगा कि आपको क्या समझ में नहीं आई। अभी था मैं पढ़ नहीं पाई, दोबारा लिखकर बताओ मुझे। ओके फाइन, इस विषय पे बाद में बात लेक्चर में बात करेंगे। लास्ट के 5 मिनट में भी आप मुझे पूछ लीजिएगा जो चीज समझ में नहीं। बच्चों तो ये हुई संज्ञा की परिभाषा। व्यक्ति वस्तु प्राणी या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। बच्चों संज्ञा के 3 भेद हैं जो हम इंग्लिश में भी पढ़ते हैं। प्रॉपर नाउन हिंदी में क्या उसे व्यक्ति संज्ञा, प्रॉपर नाउन को हिंदी में है वाचक संज्ञा। दूसरी होती है कॉमन नाउन जातिवाचक संज्ञा और तीसरी होती है एडजेक्टिव नाउन भाववाचक संज्ञा। तो पहली है व्यक्ति संज्ञा, दूसरी है जातिवाचक संज्ञा और तीसरी है भाववाचक संज्ञा। मैं आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा कितनी चीजें क्लियर हुई आपको? व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है बच्चों व्यक्तिवाचक किसी व्यक्ति के नाम व्यक्ति संज्ञा या हमें कि जिस शब्द से किसी व्यक्ति नाम का या वस्तु का हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे जयप्रकाश नारायण एक प्रसिद्ध थे, इंदिरा गांधी आपके देश की भूतपूर्व प्रधानमंत्री हैं, जवाहरलाल नेहरू उनके पिता एक विशेष व्यक्ति थे, महावीर स्वामी वाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। बच्चों
दूसरी है जातिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्लियर हुई आपको? ठीक है, वेरी गुड। दूसरी संज्ञा आती है जातिवाचक संज्ञा यानी कॉमन नाउन। बच्चों इसको हम ऐसे समझ सकते हैं जैसे जिस शब्द के द्वारा पूरी जाति का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जातिवाचक संज्ञा कि जिस शब्द के द्वारा पूरी जाति का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे नगर, नगर तो पूरी जाति का बोध करा रहे हैं, एक नगर तो होता नहीं है, बहुत सारे नगर होते हैं। फिर गांव, गांव भी बहुत सारे होते हैं। फिर स्त्री, स्त्री पूरी जाति को कह, जाति के रूप में संबोधन है स्त्री, स्त्री जाति। फिर सेना, सेना भी पूरी सेना की, कोई व्यक्ति विशेष का नाम नहीं है, है ना। तो ये सारे शब्द का आय, पर्वत, पक्षी, सारे शब्द वाचक संज्ञा के उसमें आते हैं बच्चों। ये सारे शब्द जातिवाचक संज्ञा में आए। हमको बताया था हिमालय, हिमालय पर्वत का नाम है, और यहाँ पर हमने बोला पर्वत, पर्वत कितने ही पहाड़ के नाम को पर्वत कहकर पहाड़ों के नाम को किया जा सकता है। समझ में तो थम्स अप दे, मुझे बताइए। अब भी है बाकी संज्ञा की यानी एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन किसे कहते हैं? जिस शब्द से या जिस शब्द किसी चीज के गुण, धर्म या भाव होता है उसकी होती है उसे भाववाचक संज्ञा। अब जैसे शब्द है बच्चा, उसकी भाववाचक संज्ञा होगी बचपन, है ना। जैसे कोई व्यक्ति है बूढ़ा, तो बूढ़ा की भाववाचक संज्ञा बनेगी उसका बुढ़ापा, बुढ़ापा भाववाचक संज्ञा है। मधुरता, सौंदर्य, ये सारे शब्द भाववाचक संज्ञा के हैं। भाववाचक संज्ञा भाव को, गुण को, धर्म को जताती है, बोध करवाती है। तो ये तीनों चीजें मुझे लगता है आपको क्लियर हुई होगी कि जातिवाचक किसे कहते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं और भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं। ठीक है, अब देखो बच्चों भाववाचक संज्ञाएं कैसे बनती हैं, जातिवाचक से भी भाववाचक संज्ञाएं बनती हैं। ठीक है, कैसे बनती है बताती हूँ बच्चों। मित्र शब्द है, मित्र कौन सा शब्द है, जाति है, व्यक्तिवाचक है या वाचक है, बताओ मुझे, कर बताओ। मित्र शब्द जातिवाचक है, भाववाचक है या व्यक्तिवाचक, आप लिखकर बताइए मुझे। वेरी गुड अभियान, वेरी गुड। व्यक्तिवाचक नहीं है, हाँ मित्र को फ्रेंड कहते हैं प्रप्रीत, लेकिन वो जातिवाचक है, व्यक्तिवाचक है या भाववाचक है? अवनी वेरी गुड, जातिवाचक। मित्र तो बहुत सकते हैं ना, मित्र श्रेयस भी हो सकता है, यागिकी भी हो सकती, भी हो सकता है, कोई भी है ना। तो मित्र तो पूरी को संबोधित कर रहा है, वेरी गुड आंसर। तो मित्र है जातिवाचक संज्ञा। अब मित्र से जब हम भाववाचक संज्ञा बनाएंगे तो मित्र के साथ आप क्या करते हो, मित्र के साथ आप क्या करते हो बताओ, मित्र के साथ आप मित्रता करते हो। तो
मित्रता हुई भाववाचक संज्ञा। क्लियर हुआ? मित्रता हुई भाववाचक संज्ञा बच्चों। तो विवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा हम बनाते हैं, जैसे मैं आपको कुछ शब्द देती हूँ जातिवाचक संज्ञा के, आप मुझे लिख पाओगे तो मैं समझ जाऊंगी कि आपको मैं आ गई है। चलो, मनुष्य, मनुष्य की शब्द की भाववाचक संज्ञा ये, मनुष्य तो पूरी जाति को कहते हैं ना, तो ये जातिवाचक है। जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा आप कैसे बने? नहीं, वो समझ में आ रहा है, ये जातिवाचक। वेरी गुड इंद्रजीत, इसको जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक क्या है बनाना है, बनाओ। मनुष्य, मनुष्य, बच्चा, लिख लो, मनुष्य, बच्चा, इंसान, माता, वेरी गुड, वेरी गुड, इंसानियत, वेरी गुड, मानवता, वेरी गुड, बचपन, वेरी गुड, वेरी गुड, इंसानियत, वेरी गुड, क्लैप फॉर यू, वेरी गुड चिल्ड्रन। मतलब आपको समझ में आ गई, वेरी गुड। तो ये हमारी जाति चक से भाववाचक संज्ञा आने की प्रक्रिया। बच्चों, इसी तरह से आपने देखा कि संज्ञा के बाद हम सर्व लेंगे, लेकिन सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा बनती है और भी भाववाचक बनती है, क्रिया से भी भाववाचक संज्ञाएं बनती हैं। अब अंतर देखो, सर्वनाम वे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। सर्वनाम, हाँ, बूढ़ा का भी वेरी गुड। अब सर्वनाम, क्योंकि सर्वनाम ये तो हुई संज्ञा की बात, संज्ञा में अतिवाचक से हमने भाववाचक संज्ञा कैसे बनाना सीखा। अब होते हैं सर्वनाम किसे कहते हैं बच्चों? मैं, तुम, हम, वह, वो, ये, तुम्हारा, हमारा, ये जो शब्द हैं, ये नाम शब्द जो, तो संज्ञा के स्थान पर, अब इसकी परिभाषा समझो, इस संज्ञा के स्थान पर शब्द प्रयोग किए जाते हैं वे सर्वनाम कहते हैं। वहां पर किसी व्यक्ति का नाम नहीं होता, वहां पर हम संबोधित करते हैं यह, वह, तुम, सब, वे सब, है ना, तुम्हारा, हमारा, मेरा, उसका, सभी का, ये सारे शब्द सर्वनाम। ठीक है, मम, अब मम शब्द को अगर हम वो बनाएंगे भाववाचक संज्ञा, यस यागी की, यू वांट टू से समथिंग, मम की भाववाचक संज्ञा क्या होगी बताओ? मम माने मेरा, तो मम की भाववाचक संज्ञा होगी ममता, ममत्व। ठीक ठीक है, निज, निज माने अपना, तो निजता, निजत्व। ऐसे ही अहम, अहम कहते हैं अहंकार को, तो हम, अहम की भाववाचक संज्ञा होगी अहंकार। ठीक है, वह जाता, तो क्रिया, काम आता है, खाना क्या है, क्रिया, यानी वाक्य में जो कार्य किया जा रहा है ता के द्वारा,
वो क्रिया ही है, किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा कोई कार्य किया जाए तो उसे क्रिया कहते हैं। तो क्रिया क्या है? राम जाते हैं, सीता नाचती है तो नाचती है क्रिया है, जाता है क्रिया है, खाता है क्रिया है। तो इन क्रियाओं से भी हवा संज्ञाएं बना है। बच्चों आते हैं अब, जैसे देखो क्रिया थकना, थकना, हंसना, उड़ना, धोना, हारना, जीतना, ये सारी क्रियाएं हैं। ठीक है, सोता है, वेरी गुड, क्रिया है। तो थकना, थकता है, राइड पर चढ़कर थक गया, खेलता है। ठीक है, अब थकता है क्रिया है की भाववाचक संज्ञा। बच्चों दौड़ता है, यस, वेरी गुड। तो थकना की भाववाचक संज्ञा होगी थका। हम चूंकि ये बहुत विस्तृत टॉपिक है तो अभी हम सिर्फ संज्ञा और सर्वनाम की करें। हम, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या प्राणी के नाम संज्ञा कहते हैं। जो शब्द सर के स्थान प्रयोग किए जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं। यही चीजें आपको समझ होंगी। अब मैं आपसे इसी से संदर्भित कुछ प्रश्न पूछूंगी और आपके डाउट क्लियर करूंगी। तो मैं आपको एक एक करके अनम्यूट करूंगी, जिसको डाउट है वो हाथ ऊपर करके मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जिन बच्चों को डाउट है। यस तेजस, आपको कोई क्वेश्चन पूछना है? निपुण, मोहनीश, ओके, तवीश अग्रवाल, ओके, यस मैम, मैंने होमवर्क तो भेज दिया बट वो मैंने 5 o'clock के बाद भेजा था। कोई बात नहीं तवीश, ओके मैम, कोई, वो आपका मेरे पास आ गया है और मैंने आपका देख लिया है। ठीक है, ओके मैम, चलो, यस मैम, यस तेजस, तेजस यू वांट टू से समथिंग बेटा? Yes, आपको कुछ कहना है? अपन म्यूट क्यों नहीं हो पा रहे हैं? तेजस अपने आप को अनम्यूट करो। आपको तेजस जिंदल को और जो बच्चे जिंदल है जो क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं उनको प्लीज अनम्यूट कर दीजिए। ओके मैम, मैम आई एम अनम्यूटेड नाउ। क्या पूछना है बोलो मैम? नो मैम, वो जो आपने मैम जो अनुच्छेद पढ़ाए थे, मैम जो आपने अलग अलग टाइप्स के अनुच्छेद पढ़ाए थे बेटा, मैम जो वो वाली वीडियो थी मैम, वो वाली मैं देख ही नहीं पाया था। वो उधर लिखा रहा था दिस वीडियो इज नॉट एक्सेप्टेड
तो मैम वो नहीं पाया था के? तो आपको अनुच्छेद मैम यस ठीक है बेटा एक और है हमारी तो कितने बजे फोर्थ क्लास तो 25 मिनट में शुरू होगी 12:20 अनुच्छेद के संबंध बात करेंगे बेटा हाँ क्योंकि इसमें हम संज्ञा से डाउट क्लियर करेंगे और कोई क्वेश्चन संज्ञा से संबंधित कोई भी डाउट है हृदयांश को सर अनुमति दीजिए मैम वो जो आप पूछे माना सगिया वाला वो क्या था मैम जो खिलो और आराध्या कुछ पूछना है आपको देखो ओके मैं बता रिपीट कर देती हूँ जमाना है बोलो सिद्धि कुछ पूछना है ओके फाइन प्लीज मैम वो पोएम खिलौने वाला हम उसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं हाँ मेरे आप मैंने ये बोला भी था कि जिस बच्चे को बहुत लंबी पोएम लिखने में दिक्कत हो रही है वो प्रिंट आउट ले लीजिए और वहां पर चिपका दीजिए कोई दिक्कत नहीं है ठीक है थैंक यू सो मच चीजों में करना है आपको लिखने में या कोई होमवर्क लिखने में तकलीफ आ रही है तो आप उसकी प्रिंट आउट लीजिए नोटबुक में चिपकाइए जरूर लिखिए क्लियर होना चाहिए ये क्या थैंक यू मैम सर ध्रुव आपको अनम्यूट कीजिए आहूजा मैम बोली तो आप करवा रहे वो तो चैप्टर का नेम है बेटा आपका क्वेश्चन क्लियर नहीं है मैम जो आप वाला पढ़ा नहीं रहे थे वो कौन से चैप्टर का जो आप पढ़वा रहे आपके प्राण स्वभाव के नाम को का बोध कराते हो वे संज्ञा होती है उन शब्दों को संज्ञा कहते हैं और संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं तो अभी हमने संज्ञा नाम पढ़ा है और कोई डाउट श्रेयस सिंघल को शरण किए जो जो रहे को अनम्यूट कर हेलो
यस तेजस मैम, अगर हमारे पास वो एनसीईआरटी वाली बुक है तो मैम वो फिर भी लिखना जरूरी है? नहीं बेटा, वो तो हम नोटबुक में लिखते ही हैं, कविता तो हम लिखते हैं ना। यस तेजस, क्वेश्चन का एक बार और उसको क्लियर करती हूँ बेटे। जब हम लिखते हैं तो हमारा राइटिंग सुधरता है, हमको लिखने में हिंदी में जो अशुद्धियां होती हैं ना वो कम हो जाती हैं। तो ये तो और अच्छी बात है कि आपको समझ में भी आएगा, आपका राइटिंग भी अच्छा होगा और आप याद भी कर लोगे लिखते लिखते। ठीक है, ओके मैम। और सिद्धि और रोवन प्लीज बोलिए। मैम मैंने क्लास ज्वाइन की बस परसों वाली। रोवन प्रीत आप कुछ कहना चाह रही हैं? मैम मैंने कोई क्लास ज्वाइन नहीं की, परसों वाली की। तो आपको मैं कौन सा टॉपिक समझ में नहीं आया या कौन सा समझना है वो बताओ, मैं आपको पढ़ाऊंगी दोबारा। मैम मैंने कोई भी क्लास ज्वाइन नहीं की, कोई भी नहीं। मैम निबंध वाला आ गया है। वर्ण वाला आपको समझ में आता है ना, वर्ण चैप्टर आपको आता है ना? यस मैम। कोई बात नहीं, मैं शब्द विचार एक बार फिर से रिपीट कर दूंगी दूसरी क्लास में। और मैम लिटरेचर और ग्रामर का वर्क अलग अलग करना है? हाँ बेटे, लिटरेचर का अलग नोटबुक बनती है और ग्रामर की अलग होती है। ओके मैम। और कोई क्वेश्चन? वेरी गुड। और किसी बच्चे को कोई डाउट है? श्रेयस। यस श्रेयस। मैम मैंने ना वो पोयम दी थी, मैम जो आपने पोयम दी थी मैंने उसका प्रिंट आउट निकलवा लिया है। बेटा हम एक क्वेश्चन का आंसर सभी बच्चों को एक साथ दे देते हैं, आप समझ लिया कीजिए कि अगर आप नहीं लिख पा रहे हैं तो पोयम का प्रिंट आउट लेके आप अपनी नोटबुक पर पेस्ट कर सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। ठीक है, ठीक है बेटा। यस मैम। और कोई क्वेश्चन? किशन। यस किशन बोलिए। किशन अग्रवाल आप कुछ कहना चाहते हैं? किशन आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? ओके चलो, आपका ये सेशन कंप्लीट होता है बच्चों। नेक्स्ट सेशन में 12:25 को हम फिर से मिलेंगे, उस समय आपके जो जो टॉपिक आपको समझ में नहीं आए हैं वो टॉपिक हम क्लियर करेंगे। रिवीजन वर्क होगा उस समय, कोई भी नया चैप्टर हम स्टार्ट नहीं करेंगे, तो जरूर से उस 12:25 को प्रेजेंट रहना। तब तक के लिए बाय। यस बेटा, तो टुडे आई एम गोइंग टू शो यू व्हाट आर क्रॉप्स। ठीक है, क्रॉप्स क्या होते हैं आज हम लोग वो पढ़ेंगे। इससे पिछले लेक्चर में हम लोग ने क्या पढ़ा था? ग्रोइंग प्लांट्स। ठीक है, किस तरीके से हम लोग ग्रोइंग प्लांट फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ प्लांट्स, किस तरीके से हमने स्टेम से नए प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं, उसकी रूट से नए प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, और लीव्स से किस तरीके से हम लोग नए प्लांट्स को ग्रो, पिछली क्लास में हम लोग ने देखा था। और इसकी हम लोग को एक्सपेरिमेंट भी बताया था कैरेट वाला, जिसमें मैंने ये बताया था कि कैरेट काट के अगर हम पानी में रखेंगे तो उस कैरेट से एक नया प्लांट और ऑलरेडी निकलने लगेगा कुछ दिन बाद, ये बताया था ना मैंने। ठीक है, तो आज हम लोग ना क्रॉप्स किस तरीके से ग्रो होंगी उसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है बेटा, हेलो हेलो। ठीक, तो आज हम लोग इसी बारे में पढ़ेंगे अच्छी तरीके से कि किस तरीके से क्रॉप्स ग्रो होंगे, किस तरीके से नहीं होंगी, इस बारे में हम लोग जानेंगे। अच्छा पहले एक रिवीजन कर लें छोटा सा,
मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, यू जस्ट वॉन्ट टू, मतलब यू हैव टू जस्ट रेज हैंड, ठीक है? तो आप लोग को बस और कुछ नहीं करना है, हैंड रेज करना है, मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, ठीक? तो अब मेरे को ये बताओ कि स्टेम के थ्रू क्या सीखा था कि स्टेम कौन सा फ्लावर या फिर कौन सा प्लांट हम लोग ग्रो कर पाएंगे स्टेम के थ्रू? आरुष, हेलो आरुष नरूला, हेलो आरुष, यस बेटा, स्टेम तरीके से हम लोग नए प्लांट्स को ग्रो कर पाएंगे, बताओ? यस धनिष्ठा, आपकी वॉइस नहीं आ रही है मेरे पास बिल्कुल भी, बोलो आप, बोलो सर, हाँ बोलो, हाँ बोलो, बोलो बोलो बेटा, यस, व्हाट्स द क्वेश्चन? बेटा क्वेश्चन ये है कि स्टेम्स के थ्रू किस तरीके से हम लोग प्लांट्स को ग्रो कर पाते हैं? स्टेम्स के थ्रू प्लांट्स कैसे ग्रो हो पाएंगे? स्टेम्स के थ्रू प्लांट्स कैसे ग्रो हो पाएंगे स्टेम्स के थ्रू? यस अनुव्या एंड आरव, हेलो, बताओ तुम लोग, बताओ आंसर दो, बोलो बोलो, तुमने थम्स अप बना के भेजा था बेटा मुझे, तेजस, हेलो हेलो, यस तेजस, बेटा मैं इतनी देर से बोल रहा हूँ, तुम लोग ने हैंड रेस कर रखे हो और फिर मुझसे पूछ रहे हो कि क्या क्वेश्चन है? यस सिद्धि, रोज प्लांट, तो हम लोग क्या करना चाहिए हम लोग को, किस तरीके से हम लोग रोज प्लांट को मतलब नए प्लांट में ग्रो कर सकते हैं? पॉट और सॉइल, पॉट एंड देयर पुट सॉइल एंड पुट द स्टेम इन द सॉइल एंड हिंदी में बताओ, हिंदी में बताओ सर, हमें पॉट सॉइल रखनी है, बाद उसको वो स्टेम वो सॉइल में डाल के बाद उसको वाटर में, अगर उसको सनलाइट और एयर प्रॉपर देगी तो वो ग्रो हो जाएगा। वेरी गुड, सही बोला तुमने, वेरी गुड। हृदयांश आपको भी कुछ बोलना है, तुमने चैट में भेज रखा है हृदयांश, यस। सर एक बार वो कंप्लीट क्या है ये, पर एक बार सर बोल रहा हूँ, It has birds called eye on its surface, a piece of potato, then I can grow into a new plant, like rose, money plant, hibiscus. क्या बोल रहे हो तुम? Hello? क्या बोला आपने अभी? मुझे समझ में नहीं आया। हेलो यस हृदयांश, बोलो मुझे नहीं आया तुमने क्या? इट हैज बर्ड्स कॉल्ड एन आई, इट हैज बेटा ग्रो अ न्यू प्लांट, इट हैज अ बर्ड आई, व्हिच हैज बर्ड्स, किसके पास बर्ड्स होते हैं? प्लांट्स,
कौन से प्लांट के पास? ऐसी कुछ भी? हिबिस्कस। गलत जवाब, और आप यहीं पे हार जाते हैं 2 करोड़ रुपए। बेटा आलूओं में होते हैं, पोटैटो में बर्ड्स होते हैं, पोटैटो में बर्ड्स होते हैं, और पोटैटो इज अ स्टेम। जो पोटैटो में बर्ड्स होते हैं और पोटैटो में जो बर्ड्स होते हैं उन्हीं को हम लोग आई बोलते हैं, और जब वो आई होती हैं वो आई एक नए प्लांट में ग्रो करती हैं, आलू के ही नए प्लांट में। और अगर मैं रोज प्लांट की बात करता हूँ तो रोज प्लांट में हमें सिंपली कुछ नहीं है, स्टेम काटो, सॉइल में लगाओ और प्रॉपर तरीके से वाटरिंग करो की और सनलाइट में रखो, तो वो ये स्टेम जो है एक नए रोज प्लांट ग्रो कर जाएगी। सिमिलर विद द मनी प्लांट ऑल्सो, मनी प्लांट तो ऐसा है अगर काट के उसकी सिंपल सॉइल में भी ना रख के सिर्फ पानी में रख दोगे तो भी। सर हिबिस्कस के साथ कैसे होता है? हिबिस्कस में भी ऐसा ही होता है, उसकी भी स्टेम्स के थ्रू हम कर सकते हैं, ठीक है। सो नाउ आई एम गोइंग टू भाई शेयर स्क्रीन एंड शो सम क्रॉप्स टू यू कि क्रॉप्स क्या होती है, कितने टाइप की क्रॉप्स होती है वो भी पढ़ेंगे अभी हम, ठीक है। मैं एक वीडियो दिखा रहा हूं आप लोग के लिए, तो देखना जरा। शेयर स्क्रीन, सबसे पहले पॉइंट ये आता है यार, इसको तो बाद में मैं चलाऊंगा, पहले एक क्वेश्चन कर लेता हूँ, एक क्वेश्चन से समझ में आएगा कि होता क्या है। अब पॉइंट ये है कि क्रॉप्स क्या होती है, क्रॉप की क्या डेफिनेशन है। सबसे पहली चीज तो ये है कि क्रॉप क्या होती है, क्रॉप में और एक सिंपल प्लांट में क्या डिफरेंस होता है। अब बताओ जरा, हैंड रेज कर दो तुम लोग, तो मुझे अच्छा लगेगा तुम लोग बताओगे तो। कोई भी मतलब, मैं अगर नहीं भी पता है तो भी बताओ यार। हेलो, हाँ ध्रुव, हेलो ध्रुव बाबूजा बताइए, व्हाट आर क्रॉप्स? सर मुझे, सर क्रॉप्स आर द थिंग दैट वी ग्रो, समथिंग लाइक राइस, वीट, फूड क्रॉप्स एंड कैश क्रॉप्स आर टू एग्जांपल्स ऑफ क्रॉप्स। हेलो, कुछ तो बोला तुमने, ठीक है देखते हैं। मैं एक प्रॉपर डेफिनेशन की बात पूछ रहा हूँ वैसे तो। श्रेयस, हेलो श्रेयस, सिंगल सर, इन दोनों में डिफरेंस ये होता है कि सर जो प्लांट होता है वो कभी भी, एक पॉट में अपने घर में उगा लेता हूँ तो क्या वो क्रॉप होगी? हाँ सर वो तो क्रॉप ही है। अगर मैं उसे गमले में उगाता हूँ तब भी, मतलब सर नहीं नहीं सर नो, फिर सर पॉट में कोई भी कप नहीं उगती है तो वीट उग पाएगा? अगर मैं सीड डालूंगा तो वीट उगेगा नहीं सर? ना सर वो तो उगेगा खाली। बेटा क्या सॉइल चाहिए, वाटरिंग चाहिए होती है, सबको चाहिए होती है, प्रोवाइड करेंगे उसे हम? सर वो तो रुकता है ना पॉट में, पूरी जगह थोड़ा मिलेगी सर उसको। बेटा अगर मैं 2-3 सीट डालू वीट की तो क्या उगेगा? नहीं उगेगा, जरूर उगेगा, वो जगह तो बहुत सारी सीट्स के लिए चाहिए होंगी। जब मैं कह रहा हूँ मैं 2-3 सीट डालूंगा, कम सीट डाल,
बहुत सारी सीड्स ही नहीं डालनी मुझे, सीड्स ही मुझे कम डालनी है, तो मैं मतलब बात यह है जब सीड्स मैं कम डालूंगा उसमें तो होगेगा भाई, मैं प्रॉपर तरीके से सनलाइट प्रोवाइड करूंगा, वाटरिंग करूंगा, दूसरी चीज उसके अंदर मैन्यूअर भी डालूंगा, खाद भी प्रोवाइड करूंगा उसके अंदर, सब काम कर ही जाएंगे, तो क्या पॉट में होगेगा? नहीं, ऑब्वियस सी बात है पॉट में होगेगा, कभी नहीं होगेगा। वैसे मैं उसके रूट, सर अगर हम ज्यादा रखेंगे तब नहीं होगेगा, क्योंकि उसके रूट ज्यादा नीचे तक जाएंगे। जरूरी थोड़ी है बीट के रूट ज्यादा नीचे तक जाते होंगे, ट्री थोड़ी है, सर अगर ज्यादा डालेंगे बेटा, है एक प्लांट ही, वो समझना बात को, वीट जो है वो है एक प्लांट ही, अगर मैं उसकी कुछ सीड्स अपने गमले में भी डालूंगा पॉट में भी डालूंगा तो ऑब्वियसली बात है वो होगेगा। अब क्रॉप में क्या डिफरेंस है, क्रॉप का मतलब होता है एक बड़े स्केल पर किसी एक ही सेम टाइप के प्लांट्स को उगाना, ग्रो कराना फॉर द मार्केटिंग पर्पस, फॉर द कॉमर्शियल पर्पस इज कॉल्ड क्रॉप। क्रॉप का मतलब है किसी एक ही सेम टाइप के प्लांट को एक बड़े एरिया पर ग्रो कराना, उसको हम क्रॉप बोलते हैं, चाहे वो वीट हो सकता है वो रोज हो, रोज की भी तो खेती होती है, गेंदे के फूल की खेती होती है, सनफ्लावर की खेती होती है। अच्छा सर, जैसे मैंने वो पूरे खेत में अगर रोज ही रोज उगा दिए वो क्रॉप हो जाएगी। अच्छा, क्रॉप वो होता है जो ज्यादा बड़ी जो होता है, और पॉट में वो प्लांट होगी वो, और अब एक टाइप के प्लांट जैसे ही प्लांट मैंने उगा लिए, टोमेटो के एक बड़े एरिया में होगा, बीट के ही प्लांट एरिया में उगा लिए, ठीक है। एंड फॉर द कॉमर्स पर्पस, कॉमर्शियल पर्पस का मतलब है हमने उसको उगाया है, ठीक है। सनफ्लावर की भी खेती है भाई, और बहुत फूल ऐसे हैं जिनकी खेती होती है, बहुत सारे फूल ऐसे हैं जिनकी खेती, ठीक है सर, जो हम क्रॉप उगाते हैं उस। बेटा अब मैं ये स्टार्ट कर रहा हूँ, सुनो, ग्रोइंग ऑफ क्रॉप्स। फॉर द प्रॉपर ग्रोइंग ऑफ एनी क्रॉप वी हैव टू स्पेशल केयर इन प्रिपेयरिंग द सॉइल, रेगुलेटिंग द अमाउंट ऑफ वाटर एंड फर्टिलाइजर एक्सेट्रा। कोई प्रॉब्लम को मतलब अभी भी डाउट रह गया है तो बताओ, फिर मैं उसके बाद बात कर। हैंड भूल गया, अभी को है कोई डाउट पक्का बाद बता दूंगा। चलो ठीक, पॉइंट ये आता है भाई, क्रॉप को से पहले क्या क्या करी जाती है। सबसे पहला है प्रिपेयरिंग सॉइल, OUGHING, उस प्लपिंग में जो सॉइल टाइट हो जाती है बिना किसी क्रॉप के रहते रहते, तो सॉइल को लूज किया जाता है हल चला के उसमें, ठीक है, जिसके थ्रू वो एक लूज होती है और उसको हम प्लपिंग बोलते हैं, उस प्रोसेस को हम लोग प्लपिंग बोलते हैं, ठीक है। और प्लपिंग के थ्रू वो क्या होती है भाई, सॉइल जो है वो थोड़ी सी लूज हो जाती है, फिर लूज होने के बाद उसमें बहुत सारे खाद डाले, फर्टिलाइजर डाले जाते हैं, मैन्योर्स डाले जाते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद उसमें सीड्स डाली जाती हैं, फिर रेगुलेटिंग प्रॉपर अमाउंट ऑफ वाटर यानी इरिगेशन सिस्टम प्रॉपर तरीके से लगाना पड़ता है, फर्टिलाइजर्स प्रॉपर तरीके से लगाने पड़ते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजर्स के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि इंसेक्टिसाइड्स डालने होते हैं, एक ऐसे केमिकल्स होते हैं इंसेक्टिसाइड जो कि इंसेक्ट्स को मारते हैं,
ठीक है, देखो कुछ इंसेक्ट्स ऐसे होते हैं कि जो लग जाते हैं ना क्रॉप में तो वो क्रॉप को बिल्कुल डैमेज कर देते हैं इंसेक्ट्स, ठीक है। तो इंसेक्टिसाइड्स डालने होते हैं, फिर पेस्टिसाइड्स डालने होते हैं। पेस्टिसाइड्स उन कीड़े मकौड़ों को बोलते हैं जो कि चिपक जाते हैं क्रॉप के साथ और खाते रहते हैं धीरे धीरे, पेस्ट होते हैं वो। उन पेस्ट को हम, वो कीड़े मकौड़े होते हैं या फिर वो इंसेक्ट्स होते हैं जो कि चिपक जाते हैं, ठीक है। तो वो पेस्टिसाइड्स डालने होते हैं हमारे लिए। तो पेस्टिसाइड्स वो केमिकल्स होते हैं जो उन पेस्ट को हटाते हैं उधर उन क्रॉप्स में से, ठीक है। समझ में आई बात? तो ये है क्रॉप का तरीका। फर्टिलाइजर एक्सेट्रा Requirements may be different in different types of. ठीक है, पॉइंट ये आता है भाई कि अलग अलग क्रॉप की अलग अलग रिक्वायरमेंट्स होती हैं। हर एक क्रॉप की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। जैसे वीट की अलग रिक्वायरमेंट होगी, राइस की अलग रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। For growing onion and ground. That the soil is made by digging and then arranged ridges and hollows. ना के ridges बोलते हैं और down को बोलते हैं, ठीक है? Rice, jute, etc. grown in a line. ठीक है, ज्यादा पानी की जरूरत ग्रो किया जाता है। बिकॉज इट होल्ड वाटर डिफरेंट ग्रो इन डिफरेंट सीजन एंड क्लाइमेट। हर एक प्लांट का अपना एक होता है, अपना एक क्लाइमेट होता है, ठीक है। वो अपने सीजन अकॉर्डिंग हम लोग ने ये सुना कि वीट जो है उसकी हार्वेस्टिंग कब होती है, काटा कब जाता है, वो अप्रैल के महीने में काटा जाता है। यानी अभी जो टाइम चल रहा है ये वीट की कटाई का चल रहा है, ठीक है। हार्वेस्टिंग चल रही है, चल रही है। तो इसे उगाया कब होगा, इसे उगाया गया होगा दिसंबर में, ठीक है। तो वो विंटर का टाइम था। स्पर्श, यस, मैंने उगाया था, मैं उगाया था, मतलब विंटर के टाइम में, नवंबर दिसंबर जनवरी, मतलब इस टाइम में उगाया जाता है। तो मेरे हिसाब से तो साइंस के अकॉर्डिंग विंटर का टाइम है, वो बहुत ज्यादा धीरे धीरे विंटर के टाइम में उगाया जाता है और उसे काटा जाता है अप्रैल में, है ना? ठीक है बेटा। रबी क्रॉप्स बोलते हैं, रबी क्रॉप्स होती हैं जो कि विंटर में उगाई जाती हैं और अप्रैल में काट ली जाती हैं। मोनेश बेटा प्लीज हैंड रेस करो, मैं अनम्यूट कर देता हूं तुम्हें। यस मोनेश, हेलो सर, जो ये फ्लैपिंग, ये जो प्रोसेस है, इससे सॉइल क्या हो जाती है? कौन सा फ्लफिंग प्रोसेस जो है, फ्लफिंग? हाँ, सॉइल इससे बेटा लूज हो जाती है। अच्छा, सॉइल लूज हो जाती है तो उससे क्या होगा? उससे कि जो न्यूट्रिएंट्स हैं अच्छी तरीके से डिसॉल्व, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगी, सीड वो अच्छी तरीके से अंदर जाएंगी। ओके सर, ठीक है। चलो, थैंक यू सर।
क्रॉप्स और पम्पकिन है, ब्रिंजल है, गाड़ी यानी लौकी है, ये सारी चीजें भाई ये लोग बना उगाई जाती हैं, समर में उगाई जाती हैं। Grow in summer. Vegetables like pumpkin, brinjal and gourd also grow in summer. और इनको हम लोग खरीफ क्रॉप्स बोलते हैं। वो जो विंटर में उगती हैं, वो कौन सी क्रॉप्स होती हैं? वो जो क्रॉप्स होती हैं, वो क्रॉप्स होती हैं हमारी रबी क्रॉप्स। और जो समर में उगती हैं, उन क्रॉप्स को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? उन क्रॉप्स को हम लोग बोलते हैं खरीफ क्रॉप्स। ठीक है? Kharif crops. For growing a healthy crop, farmers choose seeds that are ripe and healthy. हमारे पास बढ़िया होनी चाहिए, अच्छी seeds होनी चाहिए ताकि वो seeds जब grow हो तो अच्छे तरीके से grow हो। ठीक है? अब वो grow कब होंगी? जब उन seeds को हम, वो जो farmers होते हैं वो चुनते हैं अच्छी seeds को, अलग अलग तरीके से चुनते हैं, वो चूज करते हैं बढ़िया बढ़िया seeds को निकालते हैं जो healthy seeds होती हैं। ठीक है? ये जो प्रोसेस ट्रैक्टर वाला दिखाया जा रहा है यही होता है प्लफिंग प्रोसेस। इससे क्या होती है? सॉइल हमारी लूज हो जाती है। दे आल्सो प्लव द सॉइल एंड मेक इट रेडी फॉर ग्रोइंग द नेक्स्ट क्रॉप। वो क्या करते हैं भाई? उस सॉइल को प्लफ करते हैं। प्लफ का मतलब उसमें हल चलाते हैं, उस सॉइल को लूज करते हैं ताकि वो सॉइल जो है नई क्रॉप या फिर अगली क्रॉप, नेक्स्ट क्रॉप ग्रो करने के लायक बन जाए। ठीक है? सॉइल एंड मेक इट रेडी फॉर ग्रोइंग द नेक्स्ट क्रॉप। फर्टिलाइजर्स। अब फर्टिलाइजर क्या होते हैं बेटा? ये खाद होती हैं इनको। ठीक? इसको बोलते हैं हम खाद। देखो दो तरीके के फर्टिलाइजर्स होते हैं, खाद यानी दो तरीके की होती है हमारी, एक तो होती है मैन्योर और दूसरी होते हैं फर्टिलाइजर। अब मैन्योर और फर्टिलाइजर में क्या डिफरेंस होता है ये समझते हैं जरा हम। ठीक? जो मैन्योर्स होते हैं, देखो जो बेटा मैन्योर्स होते हैं, वो मैन्योर्स जो होते हैं वो तो हमारे नेचुरल चीजों से बनते हैं, जैसे कि बताता हूं मैं तुम्हें, वेस्ट मटेरियल फ्रॉम एनिमल्स, वेस्ट ऑफ प्लांट्स, इन चीजों से मैन्योर बनते हैं, यानी नेचुरल चीजों से बनते हैं। तुमने सुना होगा कंपोस्ट, खाद बनाई जाती है कंपोस्ट के थ्रू, नेचुरल चीजों से, गोबर से और पत्तियों से जो सड़ी हुई होती हैं। ठीक है? पील्स ऑफ वेजिटेबल्स, जो वेजिटेबल्स के पील्स होते हैं, छिक्कल होते हैं सब्जियों के, उनसे, इन सारी चीजों से बनाई जाती है खाद। ठीक है? और दूसरे होते हैं भाई फर्टिलाइजर्स, जो कि हमारे मार्केट में एज इट इज मिल जाते हैं, जो कि होते हैं सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स, या फिर हम बोल सकते हैं हम सिंथेटिक खाद भी बोल सकते हैं उसे, यानी जो कि एक लैब में तैयार करी गई है केमिकल्स के थ्रू। ठीक है? वो नेचुरल नहीं है, वो केमिकल्स के थ्रू लोगों ने, साइंटिस्ट लोगों ने, ठीक है, डॉक्टर लोगों ने तैयार करी है वो। Help the plants to grow well. इस वजह से क्योंकि भाई ये जो है अच्छी तरीके से प्लांट्स को ग्रो करने में हेल्प करते हैं वो, इस ऐसे करते हैं। अब तुम लोग का क्वेश्चन ये होगा कि सर कैसे करते हैं वो ग्रो, हेल्प कैसे करते हैं ग्रो करने में? बेटा उनका पॉइंट सिर्फ और सिर्फ सीधा सीधा ये होता है ग्रो करने में कि जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं भाई इन खाद में, वो न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर तरीके से मिल जाते हैं। अब देखो कोई कोई प्लांट ऐसा होता है जिसमें नाइट्रोजन चाहिए होता है, हर एक प्लांट को प्रोटीन की जरूरत होती है। वो प्रोटीन कैसे बनता है? और वो प्रोटीन बनता है हमारा किससे? नाइट्रोजन से। अब कई सारी खाद जो है हमारी ऐसी आती है जो कि नाइट्रोजन रिच होती है, जो कि नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइजर्स होते हैं ताकि उन प्लांट्स को वो प्रॉपर तरीके से फर्टिलाइजर्स मिल पाए, नाइट्रोजन मिल जाए प्रॉपर तरीके से। नाइट्रोजन कैसे मिलती है भाई? वो खाद को मिट्टी में डाल दिया जाता है, पेड़ों में, पेड़ों की सॉइल में डाल दिया जाता है, फिर जब हम पानी डालते हैं तो वो प्रॉपर तरीके से उसके साथ सॉल्युबल हो जाती है, डिसॉल्व हो जाती है, फिर वो पानी के साथ पेड़ एब्जॉर्ब कर लेते हैं उसे। जिस तरीके से वाटर एब्जॉर्ब करते हैं उसी तरीके से वो फर्टिलाइजर को भी एब्जॉर्ब
कर लेते हैं। यस सिद्धि सर, जो वो ज्यादा अच्छी कौन सी होती है, वो मैन्योर या फिर फर्टिलाइजर? बेटा दोनों का अपनी अपनी जगह अपना अलग रोल है। देखो बोला ये जाता है जो फर्टिलाइजर्स होते हैं वो केमिकल बेस्ड होते हैं और वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हार्म क्रिएट करते हैं, क्योंकि जब वो वाटर के साथ मिलते हैं तो कुछ पार्ट वाटर के साथ मिलके वो हमारे ग्राउंड वाटर में एब्जॉर्ब हो जाते हैं, नीचे चले जाते हैं ग्राउंड वाटर में, और कुछ पार्ट जो होता है पानी का वो प्लांट एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो वो केमिकल जो है वो हमारे ग्राउंड वाटर को भी पॉल्यूट कर रहे हैं इस तरीके से। लेकिन जो खाद है हमारी, जो नेचुरल खाद है, जो मैन्योर है, वो उस तरीके का कोई भी काम नहीं कर रही है या फिर वो हमारे ग्राउंड वाटर को पॉल्यूट नहीं कर रही है। ठीक है बेटा? ओके सर, थैंक यू। यस बेटा। और इसीलिए हम लोग को भाई फर्टिलाइजर्स की या फिर मैन्योर्स की जरूरत होती है किसी भी क्रॉप को उगाने के लिए। Two kinds of fertilizers used. अब देखो जो मैंने और बताए थे, मैंने एक फर्टिलाइजर जहां पर भी आप एक चीज और बता रहा हूँ इस क्लास से लेके आगे किसी भी क्लास तक जहां पर वर्ड सुनोगे ऑर्गेनिक, तो ऑर्गेनिक का मतलब है रिलेटेड टू नेचर। क्या? रिलेटेड टू नेचर। ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का मतलब है मैन्योर्स, और ये वो तरह की खाद होती है कि मैनमेड होती है लेकिन हम लोग ने बनाई होती है, वो अपने आप नेचुरली बनती है नेचुरल चीजों से, जैसे काउडंग से, ठीक है, डेड लीव से, डेड प्लांट पार्ट से। यस श्रेयस सर, जो बाहर ऐसे पेड़ उग जाते हैं सर, हम तो सीड्स निकालते हो जाते हैं, वो जाते हैं सीड्स भी नहीं डालते उग जाते हैं, ये पूछ जो yes. पेड़ उग जाते हैं वो उग जाते हैं। बेटा इससे पहले मैंने यही तो पढ़ाया था, सीड डिस्पर्सल नहीं पढ़ाया था आपको मैंने? कैसी बात कर रहे हो आप, थे प्रेजेंट शेयर जब मैंने सीड डिस्पर्सल समझाया था? मैंने नोट्स भी भेजे थे श्रेयस। क्या मैंने नोट्स भी भेजे थे सीड डिस्पर्सल के? डिस्पर्सल ऑफ सीड्स, एजेंट्स ऑफ सीड डिस्पर्सल, सारे बताए थे ना मैंने। ठीक है, तो एक बार सीड डिस्पर्सल पढ़ना, फिर उसके बाद भी कंफ्यूजन हो तो फिर मुझे बताना। ठीक है बेटा, तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स हमारे होते हैं भाई नेचुरल फर्टिलाइजर्स या फिर मैन्योर्स। केमिकल फर्टिलाइजर्स, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स और नेचुरल फर्टिलाइजर्स आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम काउ डंग और मेड। देखो जैसा कि मैंने तुम लोग को पहले ही बताया कि जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जो मैन्योर्स है वो काउ डंग मेड फ्रॉम डेड एंड डिकेइंग प्लांट्स। डिकेइंग का मतलब जो प्लांट सड़ रहे हैं, जो डिकम्पोज हो रहे हैं धीरे धीरे प्लांट्स, उन प्लांट से ये बनाया जाता है ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर को। From dead and decaying plants. ठीक है, तो कुछ इस तरीके के दिखाई देते हैं नेचुरल फर्टिलाइजर। देखो ये दिखाई दे रहा है, केमिकल फर्टिलाइजर्स लाइक यूरिया, नाइट्रेट। मैंने तुरंत बताया था, तो ये नाइट्रेट है। यहाँ पर नाइट्रेट्स को का यूज हम उन प्लांट्स में करते हैं जिनको नाइट्रोजन की ज्यादा जरूरत होती है। Superphosphate and ammonium sulfates are man-made or artificial fertilizers. ठीक है, तो ये था हमारा भाई आज का लेक्चर जो कि था क्रॉप्स पर बेस्ड। क्रॉप भी समझ ली हमने, एक बार दोबारा से मैं रिवाइज करवा देता हूँ तुम्हारे लिए।
मैं फिर बता देता हूँ कि भाई रबी क्रॉप्स क्या होती हैं, दोबारा से एक बार ग्रोइंग क्रॉप्स के पे जाते हैं। देखो क्रॉप्स किस तरीके से उगाई जाती हैं, क्रॉप्स और प्लांट्स में क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहला डिफरेंस तो ये है कि प्लांट्स जो होते हैं कम नंबर में उगाए जाते हैं, मतलब उनका पॉइंट कम होते हैं, अमाउंट कम होता है। दूसरा, क्रॉप्स जो होते हैं सेम टाइप के प्लांट एक बड़े एरिया पर, लार्ज एरिया में ग्रो कराए जाते हैं, तो उसको हम बोलते हैं क्रॉप। अब इसका प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहला प्रोसेस हो गया भाई आपका, देखो तो जो इसका प्रोसेस क्या होता है, क्रॉप्स का भाई प्रोसेस क्या हो गया, सबसे पहला प्रोसेस हो गया लूजनिंग ऑफ सॉइल, प्रिपेयर सॉइल करी जाती है, सॉइल को प्रिपेयर किया जाता है, ठीक है, क्या करके, प्लफिंग करके। दूसरा पॉइंट आता है, अब उसमें हम प्रॉपर अमाउंट ऑफ इरिगेशन का तैयार है, किस तरह से इरिगेट करेंगे, वाटर का अमाउंट डालना है, फर्टिलाइजर कितने, ठीक है। फिर फोर्थ हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है, वो नेक्स्ट पॉइंट ये है कि हमें उसको तैयार होने की बहुत ध्यान भी तो उसमें इरिगेशन प्रॉपर करना है, ठीक है। फिर और ध्यान कैसे, उसको कीड़ों से बचाना है, इंसेक्ट से बचाना है, इंसेक्टिसाइड के, उसको पेस्ट से बचाना है, पेस्टिसाइड्स डाल के, ठीक है। फिर उसमें अच्छी ग्रोथ हो तो उसके भाई हमें फर्टिलाइजर्स भी डालने, चाहे वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स हो, चाहे वो केमिकल फर्टिलाइजर, ठीक है, तो हमें फर्टिलाइजर्स भी डालने हैं। अब आगे की अगर मैं पॉइंट की बात करता हूँ, तो भाई खरीफ क्रॉप्स क्या होती है, रबी क्रॉप्स क्या होती है, इनके बारे में जानते हैं। तो रबी क्रॉप्स बेटा वो क्रॉप्स हैं जो कि विंटर सीजन में उगाई जाती हैं, यानी अक्टूबर नवंबर दिसंबर के सीजन में उगाई जाती हैं, ठीक है। रबी क्रॉप्स क्या है, जो कि विंटर सीजन में उगाई जाती हैं और काटी ये मार्च अप्रैल के महीने में जाती है, इन द एंड ऑफ मार्च एंड स्टार्टिंग ऑफ अप्रैल, तो अप्रैल पूरा महीना हार्वेस्टिंग में चला जाता है, ठीक है, रबी क्रॉप का। तो रबी क्रॉप वो होती है जो कि विंटर के सीजन में ग्रो करती है, ठीक। अब खरीफ क्रॉप्स कौन सी होती है, खरीफ क्रॉप्स बेटा वो क्रॉप्स जो कि समर में ग्रो करी जाती है, खरीफ वो होती है जो सीजन में ग्रो करी जाती है। अब मेरे को बताओ कि यहाँ तक कुछ लोग, तुम लोग को समझने में प्रॉब्लम हुई है, समझ में आ गई क्रॉप्स क्या होती है, क्रॉप्स क्या नहीं होती है, क्लास प्लीज थम्स अप कर दो एक बार सब लोग, ताकि मुझे पता चल जाए यार। आराध्य थम्स अप करना है, आकर्ष आकर्ष, ओके। अब किसी का कोई क्वेश्चन पूछ लो प्लीज, इफ हैविंग एनी डाउट और कोई भी परेशानी हो भाई अभी इस वाले टॉपिक से रिलेटेड, या फिर हमने जो पढ़े थे उनसे, तो भी वो पूछ सकते हैं अभी, क्योंकि अभी मेरे पास देखो इस मिनिमम होने में ना 5 हेलो, यस मिलन बेटा बोलो। सर वो कैरेट वाले एक्सपेरिमेंट एक बार बता दीजिए कैसे करना है। बेटा मैं बता देता हूँ, देखो कैरेट जो होती है उसका ऊपर का जब हम लोग काट लेंगे, जिसमें ग्रीन साइड इसके ऊपर लगे होते हैं, ठीक, ग्रीन पॉइंट जहाँ पे होता है, बड़ा साइड जो होता है, एक तो देखो कैरेट का जो ऊपर का जब हिस्सा काटेंगे तो उसको हमें वाटर में डिप करके रखना है। बेटा वेट कर लो, अनुभ्या एंड आरव मैं भी अभी बात करता हूँ आपसे 2 मिनट में। तो जब हम उसको काट के वाटर और प्रॉपर एक ऐसी जगह पर रखेंगे उसकी सारी फॉर्मेलिटी पूरी सनलाइट, ठीक है, रखना है उसे, ताकि प्लांट के लिए फोटोसिंथेसिस के लिए
फूड बनाने लाइट की बहुत इंपॉर्टेंस होती है, तो हमें उसको ऐसी जगह पर रखना है। ठीक है, ठीक है बेटा मिलन। तो दिन बाद हम लोग देखेंगे कि वो एक नए प्लांट कर रहा है। ठीक है, यस आरव, नाउ योर टर्न। सर वो मिट्टी से निकलता है ना, उसके ऊपर लीफ होती है, निकलता है ना? हाँ बेटा, उसी से निकलता है जो उसके ऊपर लीफ होती है। तो सर अगर उसकी ना हो तो तभी निकले लीफ, अगर नहीं कुछ ना कुछ तो होगा उसके ऊपर। तो एक्चुअली कैरेट खुद में ही एक रूट है, टैप रूट है कैरेट। तो अगर हम उस पर कंडीशंस प्रोवाइड कर देंगे तो वो इट विल बिकम अ न्यू प्लांट ऑल्सो। ठीक है, यस ध्रुव, हेलो ध्रुव, वैभव, हेलो वैभव, जो पोटैटो है पूरा रखने पड़ते हैं सर, हाफ? बेटा पोटैटो को नहीं रखना है, पोटैटो के ऊपर ना जाते हैं कुछ देर, हमें पोटैटो को रख दे तो सना ग्रीन है, जिनको हम सर प्लीज अनम्यूट मी। हाँ बेटा हो गया, बताओ। यस सर, क्या कोई इस चैप्टर में डायग्राम है? बेटा डायग्राम होगा तो मैं नोट्स में बना के भेजूंगा, मैंने नोट्स इतने भेजे हैं, प्रॉपर इमेजेस बना के भेजे तुम्हारे लिए, जहाँ पर इमेज की जरूरत पड़ी है वहाँ पर इमेजेस भेज दिए ना मैंने तुम लोग के लिए। हेलो सर जो एक सर रेडिश भी अपने आप में एक वो होती है रूट, वो भी एक टैप रूट होती है बेटा, वो भी रूट है। यस रेड टर्निप है, ये भी एक, दोनों चीजें। ओके सर, ओके अगर आपके पास अगर है, अगर आप है then do sir, वो नहीं जो निकलेगा गाजर में से, तो ऑब्वियसली बात है गाजर का ही पेड़ होगा। ओके सर, ठीक है, अब मुझे नहीं लगता किसी और को कोई प्रॉब्लम है तो पूछो बेटा, हैंड रेस कर दो क्योंकि मीटिंग का टाइम ओवर हो चुका है। अब हम लोग का क्वेश्चन है, बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में आगे पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। मिलन अभी भी है कोई क्वेश्चन? मिलन हेलो, यस सर, मिलन हाँ बेटा बोलो। सर टर्निप कैसे ग्रो करता है? टर्निप इन द सिमिलर वे ऑफ कैरेट एंड रेडिश, ठीक है, चलो ओके, गुड बाय क्लास, नाउ आई एम गोइंग। भाई अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना। ओके ठीक है, बाय बाय स्टूडेंट्स, एक मिनट के लिए सबको अनम्यूट करूंगी, ठीक है, और एक मिनट के लिए मैं सबको अनम्यूट करूंगी बच्चों, जिससे मुझे ये पता चले कि किसको किस सब्जेक्ट किस टॉपिक में प्रॉब्लम हो रही है। अभी पहले वाले मीटिंग में आप लोगों ने बताया था कि ग्रामर में आप में से कुछ बच्चों को समझ में आया था, तो मैं आप में से मुझे बताइए कितने बच्चों को समझ में नहीं आया, वो मुझे लिखा सकते हो बेटा।
आप मुझे लिखकर बताओ, हमारा पहला टॉपिक था, सबसे पहले वाला टॉपिक था भाषा व्याकरण, दूसरा टॉपिक था वर्ण, और तीसरा टॉपिक था शब्द और वाक्य, और आज हमने संज्ञा लिया है। अब ये चार टॉपिक आपके अगर क्लियर नहीं हुए हैं तो हम आगे नहीं बढ़ेंगे, इसलिए आप मुझे लिख बताएं कि किस किस बच्चे को कहां कहां प्रॉब्लम आ रही है, मैं उसी टॉपिक को दोबारा से बताऊंगी बेटा। और मुझे जल्दी से एक जल्दी से आंसर, वर्ण, ओके ठीक है, ओके ठीक है, और किसको कहां प्रॉब्लम आ रही है? वर्ण टू या भाषा व्याकरण और वर्ण में, ठीक है बेटा। अनुच्छेद और पद में एक या दो ही टॉपिक क्लियर कर पाऊंगी, ठीक है, ओके तभी वर्ण, ठीक है, वेरी गुड हृदयांश, फाइन। तो आज मैं आपको वर्ण वाला चैप्टर दोबारा समझा रही हूँ, ठीक है, भाषा और व्याकरण और वर्ण। आज हम सबसे पहले बात करेंगे भाषा और व्याकरण की। भाषा किसे कहते हैं आप सब जानो, ध्यान से सुनिएगा, कोई बच्चा इसको मत करना। हम जो बात आपसे करते हैं या आप जो बात हमसे करते हैं वो भाषा का आदान प्रदान, विचारों का आदान प्रदान, यानी मैं अपनी बात आप तक पहुंचाती हूँ और आप अपनी बात मुझ तक जिस तार से पहुंचाते हो, जिस माध्यम से पहुंचाते हो, उसी को भाषा कहते हैं। मैं आपसे हिंदी में बात करती हूँ, आप मुझे हिंदी में ही जवाब देते हो, तो विचारों का जो आदान प्रदान है, विचारों को एक दूसरे तक पहुंचाने की जो प्रक्रिया है, भाषा है। क्लियर, समझ में आई? वेरी गुड। आप मुझे सब देते जाओ तो मुझे पता चलता जाएगा कि आपको समझ में आ गई, वेरी गुड। अब भाषा दो तरह से होती है, एक होती है मौखिक और दूसरी होती है लिखित। मौखिक भाषा में हम बोलकर बातें करते हैं और लिखित भाषा में हम लिखकर अपनी बात को एक दूसरे तक पहुंचाते हैं, एक दूसरे के प्रश्नों का उत्तर देते हैं। आप चूंकि म्यूट कर दिए गए हो इसलिए आप अपनी बात मुझे साइन चिन्हों के द्वारा या लिखकर बताते हो, है ना, आप स्क्रीन पर लिख देते हो तो मुझे पता चल जाता है। तो एक तो ये भाषा का रूप हुआ, एक आप मुझे थम्स अप चिन्हों के द्वारा बताते हो तो एक ये भाषा का रूप हुआ, एक आप बोलकर बताते हो, ठीक है। तो ये भाषा के दो रूप हैं, बोलकर बताना मौखिक भाषा और लिखकर बताना भाषा, ठीक है, ओके वेरी गुड। अब हम बात करेंगे इन दो परिभाषाओं को समझते हैं, इन दोनों परिभाषाओं को, यानी जो उसे बोली जाती है, जो बातचीत द्वारा बोली जाती है वो भाषा मौखिक भाषा होती है, और जो लिखी जाती है पत्रों के माध्यम से, पुस्तकों के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से, वो मौखिक भाषा। क्लियर। अब बच्चों इस भाषा का व्याकरण है, हमने बात की थी भाषा और व्याकरण की, तो भाषा समझ में आई कि भाषा क्या है। अब भाषा का कोई व्याकरण तो होगा ना, तो व्याकरण क्या है कि जो किसी भाषा को शुद्ध रूप में लिखना, पढ़ना, बोलना और समझना सिखाता है उसे व्याकरण कहते हैं। क्लियर हुई बात? जो किसी भाषा को शुद्ध रूप में लिखना, पढ़ना, बोलना और समझना सिखाता है उसे व्याकरण कहते हैं बच्चों। अब व्याकरण के तीन प्रकार हैं, तीन अंग होते हैं व्याकरण के, वे कौन कौन से हैं मैं आपको बताती हूँ बच्चों। व्याकरण के तीन अंग ये हैं, देखो मैं
मैंने ब्लैक बोर्ड पर लिखा है, आई एम सॉरी, देखो ये हमने ब्लैक बोर्ड पर लिखा है, आपको दिखाई दे रहा है कि व्याकरण के तीन अंग कौन से हैं, आपको दिखाई दिया, ये थम्स अप बेटा, अगर आपको दिखाई दे रहा है तो ये देखो व्याकरण, व्याकरण के तीन अंग वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार, ये व्याकरण के तीन अंग हैं, वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। तो ये आपको इतनी चीज समझ में आई कि वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार व्याकरण के तीन अंग हैं बच्चों। अब हम बात करेंगे किस तरीके से हम समझें वर्ण विचार क्या, आपको तो मैं शुरू में आपको बताया था बच्चों, ये मैं फोर्थ स्टैंडर्ड का जो पाठ्यक्रम है ना उसी को हम रिवाइज कर रहे हैं, कोई भी नई बात नहीं है, इसलिए ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये पूरा हम स्टैंडर्ड का व्याकरण वर्ण विचार और विचार को रिवाइज कर रहे हैं। हेलो सर, हेलो हेलो सर, जो जो बच्चे डाउट के लिए अपना हैंड ऊपर करें सर, उनको प्लीज अनम्यूट कर दीजिएगा। ओके मैम, मैंने होस्ट अच्छा पोस्ट बना दिया, ठीक है मैम। ओके सर, अश्मित कौर, यस आस्क बेटा, मैम जो आपने मैम वो व्हाट्सएप ग्रुप में मैम आपने जो वर्क भेजा था वो मैम वो हमें नोटबुक में लिखना है पूरा, ये क्वेश्चन नहीं है बेटा। अगर आप व्याकरण से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछोगे वो ही मैं आंसर दूंगी, वरना बीच बीच में आप मुझे डिस्टर्ब नहीं करोगे। यस ऑब्वियसली आपको लिखना है, निश्चित रूप से लिखना है, अगर आप नहीं लिख पा रहे हो तो आप उसकी जेरोक्स ले लो और अपनी कॉपी में पेस्ट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। इतनी हमने आपको छूट दी है कि अगर आपको लिखने में असुविधा, वैसे तो स्ट्रिक्टली अगर मैं कहूंगी कि अगर आपको लिखना है तो आपकी अशुद्धियां कम होंगी, जो गलती आप करते हो वो गलती आपकी नहीं होगी, लिखना ही चाहिए। लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम है, अगर आपको तकलीफ हो रही है तो आप उसकी जेरोक्स लेकर अपनी कॉपी में पेस्ट कर सकते हो। क्लियर? ओके मैम। फाइन बेटा, अब हम आते हैं बेटा वर्ण, वर्ण क्या है बच्चों? वर्ण ध्वनि की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण क्या है सिद्धि, लास्ट के 5 मिनट बेटा। वर्ण ध्वनि की सबसे छोटी इकाई है, सबसे छोटी इकाई। ध्वनि जब लिखी जाती है तभी तो वो वर्ण कहलाती है। ध्वनि को हम लिख सकते हैं क्या बच्चों? नहीं लिख सकते, ध्वनि तो सुनने की चीज है, लेकिन ध्वनि से जो आवाज निकलती, हाँ वेरी गुड, ध्वनि की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है और छोटी इकाई माना गया है। अब वर्णों का जो परिवार है हम क्या कहते हैं बताओ? वर्ण परिवार को क्या कहते हैं? वर्णमाला। वर्ण परिवार को क्या कहते हैं? वर्णमाला। वेरी गुड, वेरी गुड। तो वर्णोकार वर्णमाला पता है, वर्णमाला में दो चीजें होती हैं, एक स्वर और एक व्यंजन। हमने पढ़े थे पिछले सेशन में कि वर्णों का दिखाई दे रहा है, आप देख पा रहे हो? गिव थम्स अप, वेरी गुड। ऐसे अब दिखाई दिया, वेरी गुड। अब देखो ये है वर्णमाला, वर्णमाला को हम इसके प्रकार है स्वर और व्यंजन,
स्वर क्या है बच्चों? स्वर है ह्रस्व और दीर्घ और प्लुत। स्वर क्या है? ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। ये चीज क्लियर हुई? फाइन। अब ह्रस्व किसे कहते हैं ये समझने की जरूरत है बेटा। ह्रस्व वे स्वर जो अमात्रिक होते हैं, जिन पर मात्रा नहीं होती, वे ह्रस्व कहलाते हैं। जैसे अ, ऐ, उ और री, ये ह्रस्व स्वर हैं। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? गिव थम्स अप। वेरी गुड। अ, ई, उ, री, ये ह्रस्व हैं। और फिर आ, ई, उ, ए, आ, ओ, औ, ये है दीर्घ स्वर। उसके बाद लास्ट में आता है स्वर। स्वर प्लुत स्वर में जिन इन दोनों से तीन गुना समय अधिक लगता है। कितना? तीन गुना। ये दोनों से अधिक समय लेता है वो है ओ, ओ। क्लियर हुआ? तो अब में आया कि ह्रस्व क्या है, दीर्घ क्या है और प्लुत। अब मैं आपको वर्णमाला के वो स्वर बताती हूँ हैं जो वर्णमाला में लिखे जाते हैं। ओके चिल्ड्रन, नाउ यू कैन सी चवर्ग, वर्ग, पावर। क्या आपको हमने समझाया था पिछले सेशन में? हमने ये पांचों वर्ग समझे थे। ये होते हैं कवर्ग, चवर्ग, कवर्ग, तवर्ग और कवर्ग। इन पांचों वर्गों में पांच शब्द होते हैं, ठीक है? ख, ग, घ, ङ, छ, ज, झ, ञ, ड, ढ, ण, द, ध, ण, प, प, भ, म। तो ये कितने व्यंजन हैं? 25। कितने हैं बच्चों? 25। कितने वर्ण हुए? 25। 25 वर्ण क्या कहते हैं बच्चों? स्पर्श व्यंजन। क्या बोलते हैं इनको? स्पर्श व्यंजन। क्लियर हुआ? इतनी बात क्लियर हुई? ला, रा, ला और वा, ये है बच्चों अंतस्थ व्यंजन। कौन से व्यंजन है? अंतस्थ व्यंजन। हाँ तेजस, वेरी गुड। 25 हमारे स्पर्श व्यंजन है और ये है अंतस्थ व्यंजन। ये ओके। अब चार है ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन कौन से है? श, श, स, थ। ऊष्म व्यंजन क्लियर? क्लियर? ओके। तो हमने समझा है हमारी माला को हम समझ बच्चों व्यंजन 25 स्पर्श, 4 अंतस, 4 ऊष्म और 4 ही होते संयुक्त व्यंजन। अब मैं संयुक्त व्यंजन होते श, त्र, य और श्र, ये हैं हमारे संयुक्त व्यंजन।
अब मैं इन चारों को डिफाइन करूंगी बच्चों, लिसन। यारा लावा जो अस्थ व्यंजन है वो कैसे अंतस्थ है बेटा? ये जीभ और होठ के संयोग से बोले, यानी जीभ और होठ का इसमें विशेष महत्व होता है। अब तुम बोलकर देख सकते हो, देखो मुंह का युवा रा ला वा, जीभ और होठ का संयोग है, ठीक है, दोनों से मिलाकर ये अंतस्थ व्यंजन बोलते हैं। सूक्ष्म व्यंजन वे व्यंजन होते हैं जिनको बोलने के लिए हम अपने मुंह से वायु को कहते हैं, ठीक है। मुंह से जब हमारी वायु निकलती है तब कहते हैं सूक्ष्म व्यंजन। संयुक्त व्यंजन वे व्यंजन है जो के योग। अब आप चाहो तो मैं इसको भी क्लियरी कर सकती हूँ कि देखो फिगर बना है, मिलाकर बना है या ठीक है, और श और र को मिलाकर बना है श्र। ये हुए संयुक्त व्यंजन। आपको एक बात और बता दूं बेटा, इन व्यंजनों पर अलंक लगा होता है, आपको पता है ना। जब मैंने ब्लैक बोर्ड पर कक्षा फोर में जब आप थे तब मैंने कक्षा फोर और सभी व्यंजन वर्णों पर हमने हलंत लगाया था। हलंत का मतलब होता है वो अपूर्ण व्यंजन है, उसमें जब तक हम स्वर को नहीं जोड़ेंगे तब तक वो व्यंजन पूरा नहीं होता है, क्लियर हुआ। तो जब हम ये हलंत जो है, ये जो हलंत लगा है, इस हलंत को तभी हटाएंगे जब हम इसमें स्वर जोड़ देंगे, क्लियर हुआ, क्लियर हुआ। गिव थम्स अप। ओके फाइन, वेरी गुड। ओके ये तुम्हें दिखाई दे रहा है ना बेटा, आपको ये दिखाई दे रहा है ना, वेरी गुड। तेजस दिखाई नहीं दे रहा, देखो मैम थोड़ा नजदीक कीजिए ना तभी दिखाई देगा। ओके वेट, अब दिखाई दिया, अब क्लियर हुआ बेटा, वेरी गुड। तो ये हमने समझा आज कि 25 हमारे स्पर्श व्यंजन है, 4 अस्थ व्यंजन है, 4 ऊष्म व्यंजन है और 4 संयुक्त व्यंजन है। आप इनका जो हलंत हटाने के लिए हमको इन्हें तो जोड़ना पड़ता है, तब कहीं जाकर पूरा शब्द वर्ण बनता है, क्लियर। यानी स्वरों के बिना व्यंजन अधूरे हैं, क्लियर तेजस, फाइन। अब हम आगे बढ़ेंगे बच्चों। इसके अलावा हमने बात की थी, अब ये तीन चीज आपकी क्लियर हुई, अब हम आगे बढ़ते हैं कि शब्द और वाक्य क्या होते हैं। तीसरा चैप्टर हमारा है शब्द और वाक्य का। बच्चों एक या एक से अधिक वर्णों से बने सार्थक शब्दों को, ओके सर जो बच्चा पूछना चाह रहा है उसे अनम्यूट कर दीजिए, जिसको अभी कुछ डाउट रह गया है। यस सविश मैम, यू विल गिव बक्षी फॉर चैप्टर 1, 2 and 3। आई विल गिव यू एक्सरसाइज बेटा,
ओके मैम। नाउ ऑनवर्ड्स आई विल गिव, आज मैंने आपको संज्ञा की संज्ञा भेजा है और कल या संडे को मैं आपको इसकी एक्सरसाइज भेजूंगी, क्योंकि एक दिन में आप इतना सारा वर्क नहीं कर पाओगे ना। ओके हाँ बेटा रोहन प्रीत बोलिए। अभी आपने पढ़ा है वो समझ में नहीं आया। मैंने अभी पढ़ा क्या समझ में आया रोहन? मैम जी 25 वर्ग के बाद देखो बेटा, तो फिर ठीक है, अगर आपको समझ नहीं आया तो आप मुझे, मेरा नंबर आपके पास है, आप मुझे कॉल कर सकते हो अलग से। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो वर्ण है ना, वर्णमाला में जो वर्ण है ना, 25 व्यंजनों का जो समूह है ना, उसको स्पर्श व्यंजन कहते हैं। जो है क ख ग घ ङ च छ ख ज झ ञ ख ण त ध न और प फ ब भ म, ठीक है रोहन प्रीत? क्लियर हुआ? यस। अब आपको कोई डाउट तो नहीं है? मैम जो उसके बाद था वो नहीं आ रहा है, ये तो ये आ गया। उसके बाद य र ल व, ये क्या है बताओ? य र ल व क्या बताए थे मैंने? मैम जो ऊष व्यंजन बेटा, ये य र ल व अंतस्थ व्यंजन है और श श स ह ये ऊष्म व्यंजन है। इनको बोलते समय हम अपने मुंह की वायु को बाहर फेंकते हैं। क्लियर हुआ? अभियान आप कुछ पूछ रहे थे, बोलिए बेटे। हाँ बेटे होमवर्क का पूछ रहा, वो हम बाद में बात करेंगे, पहले बीच में आप डिस्टर्ब नहीं किया करो, पहले टॉपिक को समझ लो बेटा, ठीक है? Okay. अब yes, हम आगे बढ़ते हैं हमारा टॉपिक कंटिन्यू करने के लिए। फाइन बच्चों, अब आता है शब्द और वाक्य। शब्द और वाक्य किसे कहते हैं बच्चों? एक या ओके, आई विल सेंड यू द पिक्चर, कोई बात नहीं। पहले समझ लो, एक या एक से अधिक वर्णों से बने सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। एक वर्ण या उससे बन एक या अधिक वर्णों से बने सार्थक समूह को। अब सार्थक समूह क्या है? कबीश आहूजा भी आपका कबीश, तो चैप्टर पूरा कर पाऊंगी। कविश बोलो। मैम बोलिए। मैम मेरा एक डाउट है। बोलिए बेटा। मैम जो आपने यारा शाह के बाद क्या पढ़ाया था, एक यारा लवा शाह जो मुंह से बोलने वाले शब्द के बाद, मैं वो डाउट है बेटा, उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जो दो व्यंजनों के संयोग से बनते हैं, संयोग से बनते हैं, दो व्यंजनों को जोड़कर बनते हैं। मैम जैसे कल वगैरह, जैसे छ त्र छ त्र ज्ञ और श्र, ये संयुक्त व्यंजन है। ओ, इन इनमें से मिला। हाँ, दो जो दो वर्णों को मिलाकर बनते हैं उनको संयुक्त कहा जाता है बेटा। क्लियर हुआ कविश? क्लियर हुआ बेटे? यस मैम। फाइन, यानी एक या एक अधिक वर्णों से बने सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। शब्द जैसे, अब अगर हम कहें किस चीज का नाम, जैसे किताब, किताब को अगर हम उल्टा बोले ताब की, तो ताब की कोई शब्द नहीं है ना, ताब की तो फालतू का है। तो सही तरह से किताब, तो ये शब्द है। ध्वनि समूह जो है वो सार्थक होना चाहिए, तब उसे क्या कहा जाता है?
सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहा जाता है। क्लियर हुआ बच्चों? आप मुझे थम्स अप कर बताओ कि आपको ये चीज क्लियर हुई, यानी सार्थक ध्वनि समूह को शब्द, जो निरर्थक के शब्द उन्हें हम कैसे, कलम है अगर हम बोलेंगे मलक, तो मलक तो कोई शब्द नहीं है ना, तो वो सार्थक शब्द है, वो सार्थक शब्द है, तो सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहा जाता है। क्लियर हुआ? फाइन। अब शब्द के कितने रूप हैं? शब्द के चार रूप होते हैं, एक अर्थ के आधार पर, एक उत्पत्ति के आधार पर, और तीसरा होता है व्युत्पत्ति के आधार पर, और चौथा प्रयोग के आधार पर। हमने अर्थ के आधार पर समझ लिया सार्थक निरर्थक शब्द, ठीक है, अर्थ के आधार पर तो हम उसका कैलकुलेशन करते हैं कि ये सार्थक शब्द है या निरर्थक शब्द है। अब अगर हम बात करें उत्पत्ति के आधार पर, तो वो हमने समझे थे तत्सम और तद्भव। तत्सम शब्द वो होते हैं बच्चों जो संस्कृत भाषा से हिंदी में ज्यों के त्यों आ जाते हैं। क्लियर हुआ? संस्कृत भाषा से हिंदी में ज्यों के त्यों आने वाले शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे अग्नि, अग्नि को हिंदी में आग हुआ तद्भव और अग्नि हुई तत्सम। हिंदी में बोलते हैं ना अग्नि प्रज्वलित करो, यानी हमें यज्ञ करना है, अग्नि को प्रज्वलित करो, जलाओ। फिर दूसरा शब्द आप समझो क्षेत्र। क्षेत्र संस्कृत का शब्द है और हिंदी में बोलते हैं खेत, वो हुआ तद्भव। तीसरा शब्द है हस्त। हस्त संस्कृत का शब्द है और वो हिंदी में बोलते हैं। अश्रु, अश्रु संस्कृत का है, अश्रु हिंदी में बोलते हैं आंसू। तो ये है तत्सम और तद्भव, यानी कहते हैं। और वो जो शब्द संस्कृत भाषा से लिए तो गए हैं लेकिन कुछ परिवर्तन के बाद हिंदी में स्वीकार हुए हैं, वे तद्भव शब्द कहलाए। जैसे दूध, जैसे दही, जैसे ओट, जैसे काम, ये सारे शब्द तद्भव शब्द हैं। तो ये दोनों चीजें क्लियर हुई, तत्सम और आप थासा बताएंगे, तभी मैं आगे बढ़ूंगी देशज शब्दों की ओर। दोनों चीजें क्लियर हुई बच्चों? वेरी गुड, एक ही बच्चे का थम्स अप आया है, ओके, वेरी गुड। और ये हेलो सर, एक्सक्यूज मी सर, यस मैम, ये आराध्या मित्तल कौन है? आराध्या मेहरा, मैम न्यू एड स्टूडेंट, मैम न्यू एड। आराध्या मेहरा अपना कोई डाउट भी नहीं पूछ लो, और उनको हम म्यूट भी नहीं कर पा रहे हैं सर। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब हमारा नेक्स्ट है देशज शब्द। अब देशज शब्द किसे कहा जाता है? देशज शब्द वे शब्द होते हैं जो स्थानीय बोलियों में प्रयोग जाते हैं, जो स्थानीय बोले जाते हैं उन्हें भी हिंदी में स्वीकार किया गया है, उन्हें हम देशज शब्द कहते हैं। जैसे रस्सी, लोटा,
डिबिया, झाड़ू, ये सारे ग्रामीण अंचल और देश भाषा में बोले जाने वाले शब्द हैं, जिनको के हिंदी ग्रहण कर लिया है, यानी ग्राह्य हो गए हैं ये शब्द, देशज शब्द, स्थानीय बोलियों के वे शब्द में हम प्रयोग करते हैं, वे शब्द कहलाते हैं। क्लियर हुआ बच्चों? पानी दो बेटा, समझ में आया इतनी बात? ओके, अब आगे बढ़ेंगे बेटा। ये कुलभूषण नाम, कुलभूषण 7924, प्लीज शो योर नेम, आप लिखिए बेटा। के बाद लास्ट है विदेशी शब्द। जो यही शब्द वे शब्द हैं जो हिंदी में प्रयुक्त हो रहे हैं, यानी धड़ल्ले से हम उनको प्रयोग, हम स्कूल ही बोलते हैं ज्यादातर, विद्यालय बोलते हैं लेकिन हम स्कूल बोलते हैं, डॉक्टर बहुत कम, चिकित्सक बोलते हैं जब बहुत ही रेयर रूप में हम चिकित्सा प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ज्यादातर जिन शब्द इंग्लिश, उर्दू, फारसी, विदेशी भाषाओं से जो आ रहे हैं शब्द, उनको हम हिंदी में ग्रह लेते हैं, वे हमेशा विदेश शब्द के अंतर्गत आते हैं। इतनी बात समझ में आई? तो बेटा हमने तीन, यस बेटा टाइम इज ओवर, या आई नो दैट, लेकिन जब तक मैं अपनी बात क्लियर ना करूं तब तक आप छोड़िए मत क्लास। इतनी बातें आपको समझ में आ गई, तो अब हम इससे आगे संज्ञा हमने आज पढ़ी है वो आपको, मुझे लगता है पूरा टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अब इसका मैं एक पूरी वर्कशीट बनाकर आपको भेजूंगी जो आपको सॉल्व करनी है, ठीक है। तो हम नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। कोई डाउट हो आप मुझे लिखकर पूछ सकते हो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे। ओके, तब तक के लिए बाय। थैंक यू चिल्ड्रन, थैंक यू वेरी मच।